أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم حافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. এজন্য পড়ে চার সিফত কামিয়াব মুমিনাতি সাগন গেলি হতে এটা যখন তি আয়াত তিলাওয়াত করুন গেলি তে যে ভিতর মজিদ দোন সিফত সাগন গেলি তে জামাক এ সিফত ইখতিয়ার করতলাক আল্লাহ তরফিন কোনতে ইনামান নওয়াজুন হতলে কোনো ইনাম তিনকা দিয়ন হতল এদুক তস্করা করুন গেলা পরমত আল্লাহ তালা উল্লাদীনা হুম লি আমানাতিহিম ওয়া আহদিহিম রাউন তি মানছে যে কোন আপলি আমানত আনি আপলি আহদ পেমান সু খেয়াল দরতাত উল্লাদীনা হুম আলা সলাওয়াতিহিম মুহাফিজুন আনি তি মানছে যে কোন আপলি নাওজিচি হিফাজত করতাত উলাইক হুমুল ওয়ারিসুন তিকদ মানছে বিরাসতে হকদার জাতিলে আল্লাযীনা ইয়ারিসুনাল ফিরদৌস যে কোন ফিরদৌসতে হকদার জাতিলে হুম ফিহা খালিদুন আনি হামেশা হামেশ তিনি হকদার জাতিলে শরীয়ত ভিতর যে কোন তি চিজা বা ভুললে জোর দিন গেলা তেজে ভিতর আমানত আনি আহদ পাইমানি দোন চিজ আছে বগলা বালা চিজ আল্লাহকে রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম বারা নেতা কে আকসর তকরির করতেন ওয়াজ ও নসিহত করতেন হে যা আপনি খাস করে বলতে হতে কে লা ঈমান লিমান লা আমানাত ওয়া লা দীন লিমান লা আহদ যে কোনা ভিতর আমানতদার নাই এ তো ইমান সো এতবার নাই যে কোন আপনি আহদ পেমান কি পাবন্দি করনা এ তো দিন সো কে এতবার নাই আকসর আল্লাহ কে রসুল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আপনি তকরিরে ভিতর সমতে হতে আমানত বল কা আমানত বল আমি ওল খাজাত কি মনছাগড়ে কে ধরম দিলে তো আমকা কিছু কে ওয়াপত দেতা এ ধরম দেখলি চিজ আমি আপনি ভিতর ইস্তেমাল করুন যে তেজে ভিতর কে ও সকল করুন যে হেকা আমানত বল খাতা ও এক আমানত সো এক ঢাকলো চি তো সব আমানত বল ভালে বড়লি চিজ আমানত আল্লাহ তরফিন কো আসে ও দিন কো এক বড়লি আমানত আল্লাহ তরফিন আমকে দিন গেলা সহি তোরা উপর হে দিনে উপর সালতি এক আমানত নামাজ এক আমানত ওয়াক্তা উপর পড়ুচে সহি তোরা উপর পড়ুচে এক আমানত আল্লাহ তরফি নমকা যে কোন চিজ দেন গেলি দোলে আমানত সহি ঠাবার দেখা লঙ্কা গলত চিজ দেখেন পল না যে কান এক আমানত গলত চিজ দেখেন একো না যে তোড়ে আমানত গলত চিজ দেখেন দাপো না যে নিকি চিজ দাপো কাজ জিক্র অস্কার করু কাজ তিলাবত করু কাজ ইসি কাজ হাত এক আমানত পায়ে আমানত একামে গলত কামা ভিতর খাস করু না যে হাতিন গলত চিজ বরু না যে গলত কুঞ্জ মারু না যে গলত ঠাবার হাত লাউ না যে পায়ে গলত ঠাবার ভরু না যে এই সবক চিজ আমানত আপনাকে সম্মান ওড়লি কি ভি জিন্দগি আমি এক আমানত যে কোন তো আমাকে পেরেড জন গেলা পনা পন্নাস বর্ষে কুঞ্জা 60 বর্ষে কুঞ্জা 80 বর্ষে এই কয়েক উমর আমি যে কোনটি আছে আল্লাহ দর্শন দেন গেলি হি করলি আমানত এক আমি গলত ঠাবার খাস করু না যে ইশিকাস এক আমানতটি কোনো আমাদের দূর ধরুন দিল এ আপনি কোনো চিজ বঙ্গার ধরুন গেল যে কিছু দিলা তো সে ওপর দেব কাজ আপন তিজের ভিতর খাস করতো
उस शक्ल का तो देखकर खयानत बन जाती है। इसी का मंशा एक जिम्मेदारी बन गई। कौन थी जिम्मेदारी? एक मानूस टीचर वटे पढ़ोता तो अमानत, इमाम वटे नमाज पढ़ोता देव कट्टे अमानत। इसी का कोने कौन तो ओहदो मिलता ते ओहदा ऊपर उन सदर दलो सेक्रेटरी दलो बीजी का वटे जिम्मेदारी मिली ती को एक अमानत। मानसी आमचे कडे मशवरा पुस्तक राय पुस्तक ती को एक अमानत। हदीसे भीतर बनले अल मुस्तशाब मुतवन जे कोणने कडे मशवरा पुसून होता तेजे ऊपर को अमानतदारी आणि तो को अमानतदार तो तेजे ऊपर भरोसा करून मांचे पुसते वाटे। आपले मतलब की आम्ही सांगूचे नो तो काय जे काय पुसता तेजे मुताबिक आम्ही सांगूचे। शी भरली वडली को पडलो मफहूम असे अमानतदारीचो तासो शरीयत भीतर सांगले आपली अमानत सो ख्याल करत तेजे भीतर उस सकल करणे। इसी कस वाहती आहद वलम का अल्लाह से कह लो एक आहद से अल्लाह से कहा कह लो कि दुनिया भी तरफ फटो तेरे दिन एक अल्लाह से कस इबादत करते ले और अल्लाह से लगे आहद तो पैमान करने ला पैक करो चे एक मुआहदा करो चे तय करनी होती कौन चीज अपनी अल्लाह के नाम तय करने ला कि दुनिया भी तरफ अल्लाह फटो तेरो तेरे नाम अल्लाह से कस इबादत करते ले तेजे सरी को आम्ही शरीक करू जे ना रसूलात फेडवतलो एन ते रसूलाची जपणी आम्ही ऐकतले त्यांची ताईद करतले त्यांचो सपोर्ट करतले यांच्याकडे आम्ही मुआहदा करतली इच्छितो। दुनिया भीतर को मनशास्त्री आम्ही मुआहदा करतात बल्ली सचितो असे मुआहदा करतात। कोणते आमचे काम जाऊचे असे माणूस कॉन्ट्रॅक्ट घेता तो एक मुआहदा राहतात तिला एटली मुद्दत बांधतलो एटले हेजेत बांधतलो इसलो मटेरियल घालतलो एक मुआहदा। माणूस पार्टनरशिप उपर काम करता एक मुआहदा एटले असे फायदा एटले राहतले नुकसान एटले राहतले दुनिया शरीर राहतले हा कसा भीतर मुआहदा। करत घेता फुला टेमार देतलो एक मुआहदा करून होता। नजर मानता अल्लाह तरी मुआहदा तो कोणतं काम करून कसं मानता अल्लाह तरी एक मुआहदा पढ़ने करता तो कोई एक मुआहदा पसंद तक एक पैक्ट तो जो को ख्याल करो का कोन्या तेरी कई काम सो वादा करता फुलाटे मारे तो लो फुलाटे मारे फुला काम करते लो तो कोई एक मुआहदा हो दोन तरफा जो कोई तिथि तो मैं तय करता तो क्या मुआहदा होता। ये कोई एक मुसलमान की निशानी जे को नहीं आपस में जब तय के लिए चीजा के खिलाफ नहीं करता तो मुनाफिक बल्ले देगा आयतुल मुनाफिक सलाह तेजे भी बोले वैदा आ हद गद अपन सब तर मुआदा करता तेरे तेजे उल्टे कर दे कितो ते का अपन सब तर तय के लिए किनो बराबर करना वैदा बाद अखलफ गे वादा करे तेजे खिलाफ वर्दी करता वैदा तू मिना खान तेजे ऊपर के भरोसा करता के अमानत देता तेजे भी खयानत करता इसे चीजो रहता बात चीजो सेक्रेट आपस में तर जाता था मेरे इसी इसी को सांगो ना कहा ती को एक अमानत थी मजलिस भीतर कहीं तय करता यानी बोलता ही चीज अक्कत रहूंगा ती को एक अमानत अल मजालिस हो अमाना मर ती चीजों का मैं भैया सांगो ना जो कुन्या भल्ली भल्ली चीज ऐसे ये सब चीजों था सब भल्ले जे को ना पर भरोसा करो के ले तो भरोसा पर आवाज कर ले तो को खयानत कर लो ही मुनाफिक की निशानी वादा तोड़ू चे अमानत धरन तेजे भीतर खयानत करू चे मुआहदा करण ते का आपस तय करून त्याची खिलाफ वर्दी करू चे ही मुनाफिकाची निशानी एक मोमिन की निशानी सांगल्या केवल लदीना हुली अमानातिहिम वाहदिहिम राउन तो मोमिन कोण रा बनला ख्याल करू चे जो बोकडी सर होतो रदत बोले त्या को राई बदल के का बोकडी घेऊन आता पलता तो क्यों ह्यारी वसून जे तारी वसून जे उलटे खाऊन जे फळात पडून जे कोणतो जानवर त्याच्यावर हमला करून जे सवस पलते राहतात। इशिकत बनले जे कोण तो माणूस मोमिन वाटे तो आपली अमानतीचा ख्याल धरता हमेशा त्याच्या दिमागात राहता मी अमानत तर कोणती अमानत भीतर किसी अमानत भीतर मी खयानत करूचे नाही ते तो ख्याल धरत राहतो। जे कोणते वादा केलाटे मुआहदा केलाटे आपसात तय केलाटे त्याची खिलाफवर्दी करूचे नाही बराबर हमेशा ते तो ख्याल करून राहता ते का मोमिन बनले। इशिकत छठी सिफत सांगले والذين هم على صلواتهم محافظون تن اپنی ناو دیتی حفاظت کرتے ہیں مطلب
एक तरीन शुरू भी तो पहली सिफत को नावा सांग ले, आखिरी सिफत को नावा सांग ले। पहली सिफत नावजे की भितरली चीज खुशू इतना जो चीज संग ले नावजे की हिफाजत करते बोलना पाबंदी करते बोलना एक तरीन वक्त की पाबंदी नावा तुम्हें कदा जाऊन जे वक्ता पर अदा करू कस जे को तरी सराई दसे मसा करूचो एहतमाम नावजे फुड़े कस पानी असो एहतमाम करूचे ठाव साफ रहूँ कस कोणते ठावर नावत करू कस कपड़े साफ रहूँ कस तेजो ख्याल करूँ चे वक्ता पर नावत चौका करू कि का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सम्मान अफजल अमल कौन तो का बना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर ले नावजे तेजे वक्ता राजा करू चे बाद रिवायतों की तरह ले पहले वक्ता पर अव्वल वक्त एम नल्ले से नावत अदा के लें एक सम्मान अफजल अमल बनू के लें असब नवदीत की हिफाजत करते मतलब वक्ताओं पर नमाज करो इसी का नमाज का तरीन सुन्नतों से आदा वजे फरायद अचे जो तो बराबर लिहाज करो तो नमाज करो चे एक बंदा अपने नवदीत की हिफाजत करो चे एक एक मोमिन की सिफत संगन के लिए तेज मग संगले जे को नाम इधर हिस्सा सिफतों से एंज बार संगले उला एक हुमुल वारिसुन वारिस मतलब विरासत हासिल करते ही मंचे बता ना बापा गुजर लो चढ़वा विरासत मिलता ते बल्ले बुला एक हुमुल वारिसुन एक मन से विरासत हासिल करते ले का विरासत अल्लदीन यरिसून अल-फिरदौस फिरदौस बलन सम्मन आला जन्नत गिनती सम्मन धर्मन यानी सम्मन आला तासो बल्ला चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बल्ले अल्लाह अकड़े क्रिया कर जन्नत मंगला देने जन्नतुल फिरदौस बलन सम्मन आला किस्म की जन्नत गिनती ती जन्नते सब विंगा संगले अल्लदीन यरिसून अल-फिरदौस जी मंचे जे कोणती मंचा बदल ही सिफतो असे ही आदतो असे निक्की आदतो जे कोणती से सगुन गेली हेनकस जन्नतुल फिरदौस चे वारिस जातले हुम फीहा खालिदून हमेशा रहतले ती जनते तो जे कदा तस्किरा आता अल्लाह सांगता हमेशा रहूं चे बोलते का दुनिया में तर मनुष केटलो कमो केटलो आयश करो राहत करो लेकिन तेका खटका रहता कोणी लुटू सकता कोणी हमला करू सकता नतला आम्ही मरू सकता हमेशा रहती तीर न जन दुनिया लेकिन जनते भारत अल्लाह संगता कि हमेशा रहती तीर हे जे भारत तुम्हें तुम कोताही करू न जे पर हाल जी कोणती सिफात हिंगा सांगून गेलीटे ही सा सिफात आम्ही आपले भीतर इख्तियार करून जन्नत देशो जी कोणतो वादा अल्लाह तर्फीन करून गेला तिजे हासिल करू ज्या सब आम्ही लायक आणि मुस्तहिक जाऊ छे अल्लाह ताला आमका सर्व तौफीक दो आमीन व अखरु दावाना अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान अल्लाह व बिहमदिही सुभानक